हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट इलेक्ट्रिक कार्स के बारे में। तो ये है गाइस कुछ पेज से आपके सामने देश की सबसे ज़्यादा बिकने वाली बेस्ट सस्ती इलेक्ट्रिक कार्स। उसमें पहले तीन कार्स है, उसमें पहले नंबर पर है टाटा नेक्सॉन ईवी, MG ZS EV और ह्यूंडई कोना। बात करते हैं तेल से चलने वाली कारों और बाइक के दुष्प्रभावों के बारे में। दुनिया अधिक जागरूक हो रही है और इसी का नतीजा है कि इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री में भी तेजी दिखाई दे रही है। आने वाले सालों में प्रमुख वाहन निर्माता कार्बन न्यूट्रल बनने का लक्ष्य निर्धारित कर रहे हैं। इंडिया में इलेक्ट्रिक व्हीकल बाजार तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में चलिए इस लेख में आपको इंडिया में बिकने वाली कुछ बेस्ट और सस्ती इलेक्ट्रिक कार्स की जानकारी देते हैं। पहले नंबर पर है ह्यूंडई कोना इलेक्ट्रिक। ह्यूंडई कोना इलेक्ट्रिक में 40 किलो की लिथियम आयन बैटरी मिलती है, जिससे मोटर 134 BHP की अधिकतम पावर और 395 NM का पिक टॉर्क जनरेट करता है। निर्माता के द्वारा दिए गए दावों के अनुसार एक बार फुल चार्ज करने पर 450 किलोमीटर की रेंज देने में सक्षम है। कार 6 एयरबैग से लैस होगी और कार की कीमत तकरीबन 24 लाख रुपए है। दूसरे नंबर की बात करें तो टाटा नेक्सॉन ईवी। तो टाटा नेक्सॉन ईवी वर्तमान में इंडिया में सबसे अधिक बिकने वाली ईवी है, जो कि 14 लाख रुपये की कीमत के साथ टाटा नेक्सॉन ईवी इंडिया में सबसे किफ़ायती ईवी में से एक। कार फुल चार्ज करने पर 312 किलोमीटर की रेंज ऑफर करती है और इसका पावर ट्रेन 127 BHP की पावर और 245 NM का पिक टॉक जनरेट करता है। कंपनी ने हाल ही में नेक्सॉन ईवी मैक्स भी लॉन्च की है, जो कि नेक्सॉन ईवी से ज़्यादा 437 किमी की रेंज देती है। तीसरे नंबर पर आती है MG ZS EV। लगभग 26 लाख रुपए की ये कार है और अपने यात्रियों तथा ड्राइवर को तकनीक से भरपूर ड्राइविंग अनुभव ऑफर करती है। कार में 50 किलोवाट की बैटरी लगी है, जिसके इसका मोटर 175 BHP की पावर और 280 NM का पिक टॉर्क जनरेट करता है। कंपनी वहीं 461 किलोमीटर की रेंज देने का दावा करती है। तो गाइस ये कुछ तीन कार्स थी जो कि सबसे सस्ती है इलेक्ट्रिक कार्स में और सबसे किफ़ायती भी है। तो बस गाइस इतना ही आज की इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक से सब्सक्राइब आप कर सकते हो और मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।